तो दोस्तों आप अगर फेसबुक मैसेंजर यूज़ करते हो, अगर आपको वीडियो कॉल करने पर खुद का वॉइस नहीं जा रहा है, दूसरे बंदे का वॉइस आ रहा है, फिर आप व्हाट्सएप पे कॉल कर रहे हो तो सब कुछ सही चल रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है आज इस वीडियो के अंदर देखेंगे। इस प्रॉब्लम को ज़्यादातर ओल्ड वाले डिवाइस में ज़्यादातर देखने को मिले। तो सबसे पहले गाइस आपको गूगल क्रोम ओपन करना है, वहाँ पे ओल्ड वर्जन फेसबुक मैसेंजर एपीके सर्च करना है और उसके बाद गाइस आपको सेकंड वाले जो वेबसाइट है उसको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपको थोड़ा सा ऊपर की तरफ आ जाना है। तो ऊपर की तरफ आओगे तो यहाँ पे सी मोर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद लास्ट में जो देख रहे हैं ना, इस पे गाइस आपको एक बार टैप करना है। तो जैसे गाइस टैप करोगे यहाँ पर आपको डाउनलोड वाले आइकन दिख जाएगा। या फिर जैसे ही आप इस डाउनलोड वाले आइकन को क्लिक करोगे तो आपको एपीके डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब मैसेंजर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किया हुआ है तो इसलिए मैं इसको डाउनलोड नहीं करूँगा। तो बस उसके बाद आप इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉल करने के बाद गाइस आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ये मेरा गारंटी है। और अगर ज़रा सा भी वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि आपका फ्रेंड को भी इस प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको भी सोल्यूशन मिल जाएगा।